आके मिल लीजिएगा, ठीक है। मेरा नाम यहाँ पे वही बताना सर, गणपति। चलिए मैं आपको थोड़ी देर में कॉल करता हूँ। मैं आपको कॉल करता हूँ, थोड़ी देर में कॉल कर रहा हूँ। यहाँ पे एकदम में गणपति विसर्जन चल रहा है ना, इसलिए आवाज़ आ रही है। बिल्कुल सर, बिल्कुल मैं कॉल करता हूँ। प्रणाम करें हम बेला, हर आंगन पंडाल में गणपति तुम संग लगा रहा मेला। ऑन नहीं है मैम, शायद रिकॉर्डिंग।